बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। एक और बारिशों का नया सिलसिला पाकिस्तान की तरफ आ रहा है। मज़ीद मूसलाधार बारिशें, ओले, आंधी, गरज चमक, बर्फ़बारी का इम्कान कहाँ पर, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मगरबी हवाओं का एक और ताकतवर बारिशों का नया सिलसिला 16 अप्रैल से मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होगा। सिलसिला बालाई इलाकों के लिए ताकतवर होगा। इसी दौरान खैबर पख्तूनख्वा, बालाई शुमाली पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान जबकि बलूचिस्तान के भी महदूद हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान है। आने वाला नया सिलसिला 16 अप्रैल से लेकर 20 अप्रैल तक मुजफ्फराबाद, कालाबाग, बाग, कोटली, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास, इस्लामाबाद, मारी रावलपिंडी, कलरसीदान, झंग, गुजरात, गुजरांवाला, सियालकोट जबकि पाराचिनार, तुरखम, मकीन, मीरानिशाह, बन्नू, थल, हंगू, मालाकंड, दीर, चित्राल, सोवात, कालौम, मंदियान, पटग्राम, चारबाग, एबटाबाद, मानसेरा, कालौम, मंदियान, चारसद्दा, न्यूशोरा में तेज ठंडी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिशों और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा लें, आने वाले दिनों में सिलसिले में मज़ीद शिद्दत आएगी। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।